हेलो फ्रेंड, हाउ आर यू। वेलकम टू माय चैनल मेडिसिन जीके चैनल में आप सब लोगों को बहुत ही स्वागत है। अगर आप मेडिसिन संपर्क के इंटरेस्टिंग वीडियो देखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि कोई भी वीडियो मिस ना हो जाए। तो फ्रेंड, इस वीडियो में बताने वाला हूँ तुलसी जूनियर सिरप के बारे में। इसके यूजेस बताऊँगा हिंदी में। अगर हिंदी कहने में कोई भी गलती हो जाए तो मुझे माफ़ कीजिए, क्योंकि मेरा हिंदी थोड़ा कम आती है। तो फ्रेंड, हम टाइम को बिना गवाए चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हूँ। तुलसी सिरप यूज़ होती है बच्चों को खांसी के लिए। अगर प्रोडक्टिव कफ, एलर्जिक कफ, हुपिंग कफ, कॉमन कोल्ड, इन्फ्लुएंजाइटिस वगैरह में अगर आपके बच्चों का किसी भी तरह खांसी है या एलर्जिक कफ है या हुपिंग कफ है या कॉमन कोल्ड है तो वे सिरप को दे सकते हैं। ये खांसी के लिए बहुत ही अच्छा है। ये एक आयुर्वेदिक मेडिसिन है। ये पेडियाट्रिक यूज़ ओनली यानी कि बच्चों के लिए है। ये मेडिकोस फार्मास्यूटिकल ड्रेसेस का बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट है। और ये देखिए लोगो, ये इंडिकेट करके आपने ओरिजिनल तुलसी जूनियर सिरप खरीदा है। तो फ्रेंड, अगर आपका बच्चा का जो घर में बच्चा होता है जो किसी भी तरह खांसी है या सर्दी जुकाम है तो भी सिरप को दे सकते हैं। खांसी के लिए बहुत ही अच्छा है तुलसी जूनियर। बहुत ही अच्छा कंपोजिशन है। each 5 ml कंटेन। आप स्किप करके देख सकते हैं। इसे ओवरडोज ना दे, देने से पहले अच्छा से हिला ले, खरीदने से पहले एक्सपायरी डेट चेक कर ले। ये बहुत सेफ है। इसकी कीमत सिर्फ 45 रुपीज़। ये प्लास्टिक का बोतल में आता है, टूटने का कोई रिस्क नहीं। इजी टू हैंडल और इजी टू यूज़। ये पेडियाट्रिक कफ सिरप है बच्चों के लिए। इसका कोर्स पूरा करें। इस सिरप लेने से पहले डॉक्टर की सलाह ले। इन्फॉर्मेशन को जानकारी के लिए है। तो फ्रेंड, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फ्रेंड, इसके कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। ये आयुर्वेदिक मेडिसिन है। हम मिलेंगे अगला कोई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। थैंक यू फॉर वॉचिंग।